ये है जी महिंद्रा 270। उस टाइम ये DI नहीं आता था, सादा आता था, उस टाइम का ट्रैक्टर है ये। कंडीशन देख सकते हो आप। इस टाइम तो चालू आता था, बाकी बैटरी का नहीं है, इसलिए थोड़ा सिस्टम ऐसा ही है। ट्रैक्टर बढ़िया है, 12 दे टायर आउंदे ही ते ट्रैक्टर कैम आ। वीडियो बनाने वाला ट्रैक्टर है चाहिए भाई सुन ले मेरी बात, ट्रैक्टर की वीडियो बना लेगा ना। हाँ 750 भी निकाल। अच्छा वीडियो बनाने के